हमने शहर के सभी चेक पोस्ट को अलर्ट कर दिया है। हमने ट्रैफिक पुलिस को भी इसमें शामिल किया है। वो यहाँ से बचकर कहीं नहीं जा सकते सर। इतना ही नहीं, हमने डिपार्टमेंट के बेस्ट ऑफिसर्स को केस की डिटेल्स देकर काम पर लगा दिया है। सर सर अरे ये सर सर कौन है बे? आप लोगों का डिपार्टमेंट आखिर कर क्या रहा है? आप लोग ड्यूटी कर रहे हो या फिर सो रहे हो? हैं? खर्राटे तो खुद ले रहे हैं और कह रहे हैं कि पूरा पुलिस डिपार्टमेंट सोया हुआ है। मैं एक बात बता देता हूँ, जब से मैंने अपने भाई का हाल देखा है, मेरा ना खाने का मन होता है और ना सोने का। अरे जिस लड़की से मेरा भाई शादी करना चाहता था, उसे कोई और ही उड़ा ले गया। उड़ा नहीं ले गया है सर, किडनैप कर लिया है। हाँ वही किडनैप कर लिया। मुझे वो बंदा चाहिए। ये कैसे होगा, तुम लोग कैसे करोगे मुझे नहीं पता। बस 24 घंटे के अंदर उसे अरेस्ट करो और मेरे सामने पेश करो, वरना याद रखो मैं इंसानियत भूल जाऊंगा। समझ गए? पहली बार पता चला कि ये इंसान भी है। मैं ये केस आपको दे रहा हूँ, उसे तुरंत अरेस्ट होना चाहिए। सर ये कैसे पॉसिबल है? अगर आप लड़के के कुछ डिटेल्स दें या लड़की का कोई फोटो मिल जाए तभी कुछ हो पाएगा। ये सर। अरे भाई वो फोटो का कुछ बंदोबस्त करो। ओके सर। चलो काम पे लग जाओ। यस सर। आने में कोई तकलीफ तो नहीं हुई माँ? मेरी खबर लेना छोड़। उस लौंडे की कुछ खबर मिली तुझे? मैंने शहर के सारे ऑफिसर्स को काम पे लगा दिया है। वो उसको 24 घंटे के अंदर अरेस्ट करेंगे और मेरे सामने लाके खड़ा करेंगे। कुछ नहीं होने वाला उन ऑफिसर से। आप देख लेना, एक दिन मैं ही उनके टुकड़े टुकड़े करके कुत्तों की दावत करवाऊंगा। बता दो इन्हें। ए मगन, हाँ अगर तूने उस लड़के को नहीं ढूंढा तो तेरी होम मिनिस्ट्री गई समझ। फिर होम में ही बैठ के होम मिनिस्ट्री करना। फूटी मेरी किस्मत। अजय 8 बज गए, उठ जाओ, मैं तुम्हारे लिए कॉफी ला रही हूँ। दिव्या तुम्हारा दूध भी तैयार है, जल्दी उठो। अरे बाप रे, मर गया। ओहो, ये देखो, अभी तक सो रहे हो। तुम तो कह रहे थे प्रैक्टिस के लिए जाना है। उठ जाओ, मैंने तुम्हारी कॉफी रख दी है। उठो, कॉफी ठंडी हो जाएगी। क्या हुआ? मेरी वाइट ड्रेस नहीं मिली, आपने देखी है क्या? कितना काम पड़ा है, अब तेरी ड्रेस भी ढूंढ के देनी पड़ेगी। खुद का काम तो कर लिया कर। कौन सी ड्रेस? वाइट वाली माँ। तो ढूंढ कर देती हूँ। ये ले, सामने तो पड़ी है। बेटा बवाल करती है। मैं 5 मिनट ज्यादा सोती हूँ तो इतना चिल्लाती हूँ। उसे देखो वहाँ घोड़े बेचकर सो रहा है। उसकी छोड़, स्कूल के लिए देर हो जाएगी, जल्दी नहा करा। हेलो आंटी, मैं बोल रहा हूँ। कौन? क्या करूँ? कैसे जाऊँ? कैसे जाऊँ? वो सुबह इतनी जल्दी कहाँ उठता है? मैं उसे कब से उठा रही हूँ पर वो उठ ही नहीं रहा। वैसे ये बताओ, कबड्डी की प्रैक्टिस कैसी चल रही है सबकी? एक मिनट, मैं जरा देखती हूँ। हाँ, वो उठ गया। ये लो, रंग का फोन। तुमने अभी तक कॉफी नहीं पी, ठंडी हो रही है, जल्दी पी लो। गुड मॉर्निंग। क्या हो गया अजय? सुबह सुबह सस्पेंस ड्रामा हो। अच्छा मुझे क्या करना है? तू ऑस्ट्रेलियन एम्बेसी जा और वीजा की फीस का पता कर। मैं पासपोर्ट और सर्टिफिकेट लेकर आता हूँ। वीजा जल्द से जल्द मिलना चाहिए। जो भी जरूरी अरेंजमेंट है सब कर दे। ओके गुरु। चाहे जो कुछ हो जाए, हमें उसकी हेल्प करनी है। सारा खर्चा मैं उठाऊंगा, डोंट वरी। चल बाय। अरे दुपट्टा कहाँ गया? क्या चाहिए तुझे? माँ ने ड्रेस तो निकाल दी पर दुपट्टा नहीं निकाला, वही निकाल रही थी। अभी दुपट्टा लेने आई हो, फिर शॉल लेने आओगी। कितनी बार कह चुका हूँ मेरे कमरे में मत आओ, जाओ। पर मेरा दुपट्टा कबर्ड में है भैया। मेरे कबर्ड को हाथ मत लगाना। अंदर क्या हीरे मोती जड़े हैं? हाँ। ठीक है। क्या हुआ? किंग कॉन्ग की तरह क्यों चिल्लाए? तुझे डराने के लिए। तू डर गई थी ना? ओवर एक्टिंग बंद करो, अब तुम बच्चे नहीं हो। ये रहा मेरा दुपट्टा। हाँ, ओके। हाय अजय। ढूंढ रहे हो? हाँ, तेरी दादी को।
मुझे कितनी टेंशन हो गई थी और तुम यहाँ गोल्डन बाल वाली गुड़िया। तुम अभी भी यही हो, नहाने नहीं गए? चलो जल्दी नहा कर आओ। हाँ। ये डॉल तो हाँ, ये मैं कैडबरी के लिए लेकर आया था ना। हाँ। ये डॉल इतनी क्यूट है ना? पर मुझे लगता है इसमें कुछ तो कमी है। ये बस एक गुड़िया है हाँ। माँ, इसमें क्या कमी हो सकती है? चलो चलो। करना तुम। हाँ, ये बिंदी लगा देती हूँ। क्यों डरा रहा बिंदी है? लगानी है? मैं लगाता हूँ, मैं लगाता हूँ। तुम्हें भी इस डॉल जितनी क्यूट लगती मिल है। जाएगी। चलो चलो, प्रैक्टिस के लिए लेट। सर होम मिनिस्टर साहब आए हैं। होम मिनिस्टर? गुड मॉर्निंग सर। कृष्णमूर्ति, ये बताओ वो केस कहाँ तक पहुँचा? कुछ पता चला या नहीं? सर कुछ क्रिमिनल्स की फोटो है, आप देख ए कर बद्री, बताएंगे, जा प्लीज? देख देख, अच्छे से देख। ये नहीं है, ये भी नहीं है, अरे ये भी नहीं है। अरे कह रहा हूँ ना कि इनमें से कोई नहीं है, बता दिया ना। सर तो फिर आप ही बताइए कि वो कैसा दिखता है। ये हमारे एक्सपर्ट हैं, उसका स्केच बना देंगे। अच्छा, तुम लोग उसका स्केच बना लोगे? ए, जाकर बताओ, जल्दी बताओ, जाओ। हम बताइए। जाओ। अच्छा, गलती नहीं होनी चाहिए। थोड़ा धीरज रख छोटे, धीरज रख। देखिए उसकी आंखें बिल्कुल बब्बर शेर जैसी थी, बड़ी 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 बड़ी। उसकी नाक कैसी थी नाक पता? उसकी लंबी हाँ, उसकी नाक लंबी थी, लंबी। हाँ, एकदम तोते की तरह लंबी, तोते की तरह। उसके बाल, बाल घुंघराले थे हाँ उसके बाल घुंघराले थे, लंबे बाल, लंबे और घुंघराले। और उसके कान, हाँ, उसके कान कैसे थे? बाबा रे बाबा, ये क्या बन गया? साक्षात उसी की तस्वीर बन गई। यहाँ बाल देखिए। दादा, बाप रे बाप, ये तो है सबके बाप। बाप का फोटो बना दिया। ये क्या हो गया? जैसे इसने बताया मैंने वैसे ही बनवाया, पर ये तो डॉक्टर राजकुमार जी का चित्र बन गया। गधे कहीं के। हम यहाँ उसको ढूंढ रहे हैं जिसने छोटे की रगड़ रगड़ के धुलाई की। अगर हम ये फोटो देखकर उसको ढूंढने निकले तो भारत की जनता हमारा कचूमर बना देगी। सर प्लीज सर, लड़की का हुलिया कैसा है? उसका फोटो है आपके अगर पास? तो फोटो बताइए। दे दिया तो क्या ढूंढ लोगे? अरे रे रे रे, कैसी पागलों जैसी बात कर रहा है छोटे। ये बहुत ईमानदार ऑफिसर है, उसका फोटो दे, ये उसे ढूंढ निकालेंगे। फोटो तो दे दूंगा, अगर नहीं ढूंढ पाए तो वर्दी उतरवा दूंगा तुम्हारी। चलो रे। हाँ, जाओ जाओ जाओ। दिल पे मत लेना, ये प्यार में पागल हो गया है। जिसने भी इसको पीटा है बिल्कुल नेक काम किया है। पर्सनल प्रॉब्लम है, प्लीज समझिए ना। नहीं, उसे यहाँ खुद ही आना पड़ेगा। सर प्लीज कुछ कीजिए, Sorry. थोड़ी हेल्प कर दीजिए। रूल्स बहुत ही स्ट्रिक्ट हैं। अजय, अब क्या करेंगे? ये देख आ गए। काम हुआ क्या? लड़की को खुद ही यहाँ आना पड़ेगा। कल और परसों दोनों दिन छुट्टी आ गई यार, और अब तो हमारे पास सिर्फ 2 ही घंटे हैं। अब क्या होगा अजय? मैं उसे लेकर आऊंगा। पल्लवी, वीजा ऑफिस जाना है। ये बुर्का पहनो और तैयार हो जाओ, ओके? जल्दी। बुर्का पहन के वीजा ऑफिस जाना है? कौन है ये पल्लवी? पल्लवी? कौन पल्लवी? मुझे बताओगे या डैडी को पूछताछ के लिए भेजूं? दिव्या, तुम्हारे सिवा मेरा दुनिया में है ही कौन? मेरे माँ बाप सब कुछ तुम ही तो हो। इसीलिए तो मैं पूछ रही हूँ बेटा, पल्लवी कौन है? तुम्हें उल्लू नहीं बना सकता। पल्लवी, अरे कैडबरी, मैं तेरी हर बात मानूंगा। चाहे तो ये रूम भी तू रख ले, पर किसी से कुछ मत कहना, प्लीज। मैं तुम्हारी जैसी अकड़ू नहीं हूँ। जब इसे मेरी हेल्प चाहिए होती है ना तो मुझे बहुत मस्का लगाता है। अच्छा ठीक है, मैं इस बारे में किसी से कुछ नहीं कहूँगी। थैंक्स कैडबरी। पल्लवी, कहाँ है, कहाँ है, कहाँ छुप गया वो?
ये बताओ, पूरी हुबली वीरभद्र के नाम से थर-थर कांपती है, तो उस छोरे ने उन्हें मारा कैसे? अरे मैंने तुझे क्या बोला था, वो बब्बर शेर की तरह आया, मालिक की कुत्ते की तरह पिटाई की और बिजली की तरह वहाँ से गायब हो गया। मेरे को कुत्ता बोला। जब भी आंख बंद करता हूँ मुझे वही दोनों दिखाई देते हैं। मुझे लगता है मैं पागल हो जाऊँ, करूँ तो क्या करूँ? क्या हो गया है मुझे? क्या अब इधर में दिखाई पड़ रहा है? पागल हो नहीं जाऊंगा, हो गया हूं। अरे अंधे सिग्नल हो गया है। आजकल वीजा मिलना कितना मुश्किल हो गया है ना। हाँ सही कह रही हो। पल्लवी आओ। ये लीजिए।